नमस्कार दोस्तों, अपोलो होम्योपैथी में आपका स्वागत है। मित्रों, आज आप सबको मेरी तरफ से मैरी क्रिसमस। फ्रेंड्स, आज जो नया टॉपिक है जो चर्चा करेंगे वो कि आप सर्दी जुकाम से कैसे बचें और कौन सी होम्योपैथिक बेस्ट इफेक्टिव मेडिसिन ले आते हैं। तो चलिए फ्रेंड, सब्सक्राइब करिए और आगे शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, बात आती है कि कोल्ड कोराइजा क्यों होता है। तो फ्रेंड्स, मैं बता दूं कि इस ठंड के समय में सबसे ज्यादा जो कोल्ड कोराइजा होता है वो होता है वायरल इन्फेक्शन की वजह से। आपने ठंडा पानी पी लिया तो फिर गर्म पानी पी लिया, तुरंत हवा में निकल गए, तो उसकी वजह से जो है वायरल इन्फेक्शन की वजह से कोल्ड कोराइजा हो जाता है। इस समय सबसे ज्यादा जो होता है वायरल होता है फ्रेंड्स। तो अगर आपको लग जाए कि मेरी जो है गले में शोर हो रहा है, इसमें पेन हो रही, तो आप समझ जाए कि आपको सर्दी जुकाम होने वाला है या आपको छींके आनी शुरू हो जाए, तो आपको ये मान लीजिए सर्दी जुकाम होने वाला है। सर्दियों का दिन चल रहा है, तो इसमें जरूर आप जानते ही होंगे कि आपके घर में बच्चे और जो भी लोग बाहर निकलते हैं उनको सर्दी जुकाम बहुत जल्दी हो जाती है। इसके लिए मैं बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन बताने जा रहा हूँ। आप उसको घर में ला के रखें और उसका उपयोग करें, और आपकी जो है जो भी सर्दी जुकाम खांसी है, मुश्किल से 2 से 3 दिन के अंदर अंदर वो सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करते हैं बचाव की, प्रिवेंशन की, कि क्या प्रिवेंशन करें, क्या बचाव करें कि हमें जो है कोल्ड कोराइजा हमारे बच्चों को, हमको अगर बाहर जाते तो न होने पाए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं बता दूं कि अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं या जिसको बार बार सर्दी जुकाम होता है, तो उनको आप इचनेसिया क्यू ले लें और 15-15 बूंद सुबह दोपहर शाम आधे कप पानी में मिला के पिलाएं। इसको पूरी ठंडी आप पिलाइए। और इसके साथ ही आप जो है आर्सेनिक एल्बम 30 2 बूंद सुबह 2 दोपहर 2 शाम को सिर्फ 2 दिन देना है, हफ्ते में 2 दिन, हर हफ्ते में 2 दिन देना है आर्सेनिक एल्बम 30, और इचनेसिया क्यू आप कंटिन्यू देते रहें। ये बात हुई बचाव की। और फ्रेंड्स, अगर आपको कोल्ड कोराइजा अगर हो गया है कफ, तो उसके लिए क्या करना है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, इसकी जो है अच्छी सी मेडिसिन क्या है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको कोल्ड हो गया है और आपकी नाक अगर जाम हो गई है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, और ये दिक्कत अगर ज्यादा आपको रात में हो रही है, दिन में तो ठीक है, रात में हो रही है, तो आप सिर्फ सिंगल मेडिसिन लेंगे नक्स बोमिका 30 सुबह दोपहर शाम 2-2 बूंद, आप 2 दिन लेंगे, बस आप ठीक हो जाएंगे। दूसरी बात आती है, अगर आपको अभी रिसेंटली जो है, अगर एक ही दिन की अगर आपको कोल्ड कोराइजा है, अगर एक दिन में आपको सर्दी जुकाम हुआ, अभी रिसेंट में हुआ है, जस्ट अभी अभी हुआ है, तो आप जो है सबसे जो अच्छी मेडिसिन है वो आप लेंगे एकोनाइट 30 सुबह दोपहर शाम 2-2 बूंद। एकोनाइट 30 सुबह दोपहर शाम 1-1 बूंद लेंगे। और बच्चे हैं, अगर आप जो है अगर यंगर्स हैं, तो आप 2-2 बूंद सुबह दोपहर शाम लेंगे। और इसके साथ ही आप जो है आर्सेनिक एल्बम 30 सुबह दोपहर शाम 2-2 बूंद लेंगे। और आप कैम्फर क्यू 4-4 बूंद सुबह दोपहर शाम आधे कप पानी में 2 दिन लेना है। सिर्फ ये मेडिसिन आपको 2 दिन लेनी है फ्रेंड्स। अगर आपकी अभी अभी जैसे आपको सर्दी जुकाम हुआ है, सिर्फ 1 दिन की। अब बात करते हैं फ्रेंड्स, अगर आपके सर्दी जुकाम कहते हैं पक गया है, यानी कि 2-4 दिन पुरानी हो गई है, उसमें गाढ़ा स्राव हो रहा है, नाकों से गाढ़ा स्राव हो रहा है, तो उसके लिए आप जो सबसे अच्छी मेडिसिन लेंगे, जो अगर एकदम गाढ़ा स्राव है, तो आप हेडेस्टिस 30 सुबह दोपहर शाम 2-2 बूंद लेंगे। और इसके साथ काली बीज 30 2-2 बूंद सुबह दोपहर शाम लेंगे। और अगर आपकी नाक बिल्कुल पनीले जैसी निकल रही, पानी तरह स्राव हो रहा है, नाक लाल हो गया है, ओठे लाल हो गई है, आंख से आंसू भी आ रहे हैं, तो इसके लिए जो सबसे अच्छी मेडिसिन आप लेंगे एलियम सेपा 30, आर्सेनिक एल्बम 30, और इसके साथ ही आप एक मेडिसिन और लेंगे, वो क्या है, यूफ्रेसिया। एलियम सेपा 30, आर्सेनिक 30, यूफ्रेसिया 30, ये तीनों की 2-2 बूंद सुबह दोपहर शाम आपको सिर्फ 3 दिन लेना है फ्रेंड्स, सिर्फ 3 दिन लेना है। अब बात करते हैं कि अगर आपको सर्दी जुकाम की, जैसे आप बार बार अपने नाक को छींकते हैं, जैसे इस तरह से अगर आप कर रहे हैं, इस तरह से आप कर रहे हैं, तो आपको कैलकेरिया कार 30 की 2-2 बूंद सुबह दोपहर शाम सिर्फ 2 दिन लेना है फ्रेंड्स। अब आती है फ्रेंड्स एक मेडिसिन और है, बाल जस्ट कटा के आ रहे हैं ठंड में, आपको हवा लग गई, सर्दी जुकाम हो गया, तो वहां पे सिर्फ आपको बेलाडोना लेना है। बेलाडोना 30 सुबह दोपहर शाम 2-2 बूंद लेनी है। अब फ्रेंड्स बात आती है, अगर आपको खांसी हो गई है, खांसी अगर आपको हो गई है, तो आप क्या करेंगे। अगर आपको सूखी खांसी है फ्रेंड्स, अगर सर्दी जुकाम के बाद खांसी हो गई और सूखी खांसी है, तो आप सिर्फ जो है स्पंजिया 30
और ब्राइनिया 30 सुबह दोपहर शाम इसकी जो है 2-2 बूंद लेंगे। स्पेंजिया 30, ब्राइनिया 30 और इकोनाइट 30 की 2-2 बूंद सुबह दोपहर शाम लेंगे। अगर आपका बच्चा या आप जैसे बिस्तर पे अगर आप सर रखते हैं, जैसे आप पिलो पे तकिया जैसे सर रखते हैं, जैसे सर रखते हैं और आपको खांसी आ जाए, तो आप सिर्फ एक मेडिसिन लेनी है ड्रोसेरा 30 की 2-2 बूंद सुबह दोपहर शाम से 2 दिन लेनी है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स, अगर बलगम बहुत ज्यादा बन रही है, खांसी बहुत ज्यादा आ रही है, बलगम भी बहुत ज्यादा हो रहा है, तो उसके लिए आप एंटिम टार्ट 30 सुबह दोपहर शाम इसकी 2-2 बूंद लेनी है। अगर आपका बच्चा उल्टी कर दे रहा है खांसी से, अगर वोमिटिंग हो जा रही खांसी में, बहुत ज्यादा खांसी आ रही, बहुत ज्यादा परेशान हो रहा है, चेहरा लाल हो जा रहा है, एकदम सांस नहीं ले पा रहा है, खांसी के साथ उल्टी हो जा रही है, तो इसके लिए आप मेरा कॉम्बिनेशन यूज करिए, बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। सैम्बुकस 30, मेफाइटिस 30 और ड्यूमेक्स 30, ये तीनों का चाहे तो आप एक साथ मिला लें, या तीनों की 2-2 को सुबह दोपहर शाम लेना है फ्रेंड्स। 2 दिन में आपकी खांसी समाप्त हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ये मेडिसिन रही खांसी की और कोराइजा की। जो सबसे मोस्ट कॉमन मेडिसिन जो मैं बता रहा हूं, जो मैं सबसे ज्यादा पेशेंट को देता हूं, जिससे बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं फ्रेंड, तो सबसे ठंडी सबसे ज्यादा जो है आर्सेनिक एल्बम, एलियम सेपर, यूफ्रेसिया, कैम्फर, बस यही मेडिसिन चलती है। तो मैंने जो कंडीशन बताया, अगर उस कंडीशन से आपकी कोई एक कंडीशन मैच करती है, उस मेडिसिन को लीजिए, आपको पूरा लाभ मिलेगा और सिर्फ 3 दिन में आपकी कोल्ड कोराइजा सही हो जाएगी। अगर फ्रेंड्स कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में आप शेयर कर सकते हैं। कोई जानकारी लेनी है तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पे भी आप कर सकते हैं, मैं आपको मेडिसिन बताऊंगा, जो भी आपको प्रॉब्लम है तो आप व्हाट्सएप पे संपर्क करिए, मेरे कमेंट बॉक्स में जाइए। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो फ्रेंड तो शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाएं, इस चैनल को और आगे तक ले चलें। चलिए फ्रेंड्स, अगर एक लाइक जरूर दे दें, जो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर दें, और तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।